गुड अल्टॉस मॉर्निंग एवरीवन। सर्दी हो या गर्मी, 70% लोग इस मौसम में होते हैं बीमार और उन्हें चाहिए स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी। और आपके स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी के लिए यूज करें एल्टॉस हर्बल टी। एक कप और ग्लास में गर्म पानी में 5 बूंदे तुलसी पावर हील कप सिरप को पहले सेक करेंगे। देन हम 1 टीस्पून हील कप सिरप को लेंगे एंड इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से और इसे हम रोजाना सुबह और शाम पिएंगे। हमारे एल्टॉस आयुर्वेदा के प्रोडक्ट्स उच्च गुणवत्ता और आपके सेहत के लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि आप सबको पता है एल्टॉस है जहाँ हेल्थ है वहाँ। थैंक यू। जय हिंद, जय एल्टॉस।